अब से को होकरा कोरोना हो गइल बा। की करा रे? धंजैया की वो कहाँ बाटे? ओकरा के हॉस्पिटल में लेके गइल लो। चल तो देखल जा। प्लीज आप लोग बाहर जाइए, हमको चेक करने दीजिए। क्या हुआ डॉक्टर साहब? सॉरी, हम पेशेंट को नहीं बचा सके। आप जहाँ आए वहीं सेफ रहिए। ये कोरोना वायरस बहुत खतरनाक है, इसको आप लोग हल्का में ना लें, नहीं तो आप लोगों की जान जा सकती है। प्लीज़ आप लोग ऐसा ना करें। ये हमारी सारी टीम भगवान से दुआ मना रही है कि आप लोग जहाँ है वहाँ कुशल मंगल रहे, आप लोग को कुछ ना हो।